वसमत शहरात प्रथमच ईद उलादून नबी निमित्ताने गुरुवारी एकोणीस सप्टेंबर रोजी अठ्ठावीस जोडप्यांचा विवाह सोहळा मान्यवरांच्या उपस्थित हजारोंच्या साक्षीने संपन्न झाला असून पुढील वर्षी शंभर जोडप्यांचा विवाह सोहळा घेण्याचा संकल्प आयोजक सय्यद इम्रान अली यांनी केला आहे वसमत शहरात ईद उल नबी निमित्ताने दरवर्षी सामाजिक उपक्रम राबविले जातात यंदा एकोणीस सप्टेंबर रोजी दुपारी दोन वाजताच्या दरम्यान जिल्हा परिषद शाळेच्या मैदानावर वसमत तालुक्यातील अठ्ठावीस जोडफ्यांचा सामूहिक विवाह सोहळ्याचे आयोजन करण्यात आले मौलाना सुफी मुजम्मिल मौलाना इम्तियाज बरकाती मुफ्ती अल्ताफ रजा हाफेज मुर्तुजा अली यांनी धार्मिक रीतिरिवाजाने सर्व लग्नविधी पार पाडली या वेळी प्रत्येक जोडप्यास संपूर्ण संसार उपयोगी साहित्य देण्यात आले या विवाह सोहळ्याप्रसंगी आयोजक सय्यद इम्रान नासिर अली यांनी आपले मनोगत व्यक्त करताना धार्मिक विधीप्रमाणे साध्या व सोप्या पद्धतीने विवाह पार पडण्याची प्रेषित मोहम्मद पैगंबर यांनी दिलेल्या शिकवणीचा आदर्श डोळ्यासमोर ठेवून यावर्षी सामुदायिक विवाह सोहळ्याचे आयोजन करण्यात आले आहे जो कुछ अल्लाह ने दिया है मुझे उसे मेरी फॉर्म में हद सर्व करना चाहिए उसीलिए मैं हमारे विचार कमेटी के सदर जनाब अटीफ भाई से मिला और मेरी बात उनके सामने रखी और उन्होंने बताया कि बिल्कुल ये ये काम ये काम उम्मत का काम है और मेरे नबी ने भी कहा है कि निकाह को आसान करो निकाह को आम करो उसी बुनियाद तो पर हमने ये जलसे का इनखा किया और इंशाल्लाह आप सब देख रहे हैं इस जलसे का जो कामयाबी का चेहरा है मैं पूरे बसमत के नौजवान बूढ़े बुजुर्ग नौजवान सबके शहरों पे देता हूँ ये सिर्फ मेरी मेरी कोशिशों का सिला नहीं है ये सब आप लोगों की कोशिशों का सिला है मैं कुछ भी नहीं आप नौजवानों ने जो मुझे ताकत दी उसके बुनियाद पे मैं ये कर सका और इस बसमत शहर ने मुझे बहुत कुछ दिया नाम इज्जत शोहरत मेरे खून का आखिरी खतरा भगवान की खुदात अंजाम देते रहेगा इन अगर मुझे कमेटी इजाजत दे तो अगले साल इसी मैदान में सौ शादियों का इका हम करने तो जा रहे हैं सिर्फ मैं नहीं इसमें शामिल हो ये काम नबी का काम है ये काम उम्म का काम है ये काम हमारे आबा या अजाद का काम है ताकि अपने जो गरीब गुरबा लड़कियां वो घर में ना बैठे आप लोग देख सकते हैं कि यहाँ पर जितने नौजवान दूल्हे हैं, सब नौजवान है अलहमदुल्ला आज मैं ये दूलों से भी एक बात कहना चाहूंगा कि इन दूलों को इनकी दीवियों को मैंने बहन बोलकर इतना सब सारा खर्च किया है मैं और मेरे भाई अतीफ भाई हमने हमारी बहनों के लिए सारी चीजें की है अगले अगले जिंदगी में कोई भी मसला आए हमसे रहा करें कोई भी मसला इंशाल्लाह हल करने की कोशिश की जाएगी और इस शेर के साथ अपना अपनी बात खत्म करूंगा बेअमल हो जिंदगी तो जज्बात से क्या होता है बेअमल बे हो जिंदगी तो जज्बात से क्या होता है बंजर हो जमीन तो बरसात से क्या होता है तकमील तजली के लिए लाजिम है अमल सर्व वसमतकरांच्या सहकार्याने पुढील वर्षी शंभर जोडप्यांचा सा सामूहिक विवाह करण्याचा सा संकल्प केला त्यास ईद मिलाद कमितीचे अध्यक्ष तथा संयोजक मोहम्मद आतिक यांनी मदत करण्याची गवाही दिली लग्नस्थळी व अन्य दोन फंक्शन हॉल येथे वराड्याची मंडळांची जेवणाची व्यवस्था करण्यात आली होती यावेळी माजी मंत्री जयप्रकाश दांडेगावकर आमदार राजूभया नवगरे माजी नगराध्यक्ष अब्दुल हाफिज मोहम्मद अथिक यांनी लग्न सोहळ्याच्या प्रसंगी आपल्या मनोगतातून शुभेच्छा दिल्या यावेळी विविध राजकीय पक्षाचे पदाधिकारी विविध क्षेत्रातील मान्यवर प्रतिष्ठित नागरिक व्यापारी सह हजारोचा जनसमुदाय उपस्थित होता लग्न सोहळ्याचे संचलन फिरोज शफिल्ला पठाण व शेख मुदस्सीर यांनी केले तर आभार सय्यद अली यांनी सय्य सोहळ्याच्या यशस्वी साठी परिवार व ईद मिलाद समितीच्या सदस्यांनी परिश्रम घेतले हमने सब अलमारी पलंग कूलर और गादी फिर बर्तन भांडे और एक सिलाई मशीन और दूसरा हीटर मिस्त्री जितने रोज उपयोगी के वस्तु है यानी अगर एक नया जोड़ पा, जोड़ा अगर आज ही कहीं अगर अपना सेटल करना चाहता है तो उसके लिए ये काम ये पूरा सामान सफिशेंट है वो आज ही किसी घर में जाके शिफ्ट हो सकता है और अपना संसार चालू कर सकता संसार उपयोगी सारे वस्तुओं को देने की हमने कोशिश करे और इनशाला आगे भी कोशिश करते रहेंगे मेरे ये बसमत के पूरे आवाम से ये निवेदन है कि ऐसे कामों में मेरा साथ दे मेरे मेरे साथ जुड़े और अगर कुछ विरोध है तो इंडिविजुअल भी कर सकते मगर समाज के काम करें